हेलो ममाज एंड ममाज के टिनी मिनीज, वेलकम टू हरिथ्वी बहल एंड मम्मा रॉक्स। फ्रेंड्स, विंटर्स अपने चरम सीमा पर हैं और ये मौसम हम लोगों के लिए बहुत हेडेक वाला होता है, क्योंकि ना चाहते हुए भी हमारे बच्चे जो हैं वो कोल्ड कफ का शिकार हो जाते हैं, बीमार पड़ जाते हैं। तो आज हम शेयर करने वाले हैं आपके साथ एक रेसिपी जो आपके बच्चों को कोल्ड कफ में रिलीफ भी देगा, उनके टेस्ट को भी बरकरार रखेगा और सबसे बड़ी बात है, हमारी कंफ्यूजन दूर करेगा कि हम अपने बच्चे को इस कंडीशन में क्या खिलाएं। आज की रेसिपी है सिंपल पोटैटो करी विद सम ट्विस्ट। तो आइए झट से सीखते हैं ये रेसिपी। फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें चाहिए लहसुन अदरक, जो मैंने बारीक जो है क्रश कर लिया है। फिर मैंने लिया है छोटा प्याज क्रश करके और 2 बड़े टमाटर कद्दूकस करके। और उसके बाद मैंने लिए हैं यहाँ पे आलू, अपनी ज़रूरत के अनुसार ले सकते हैं। यहाँ मैंने 3 लोगों का जो है वो करी बना रही हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पे कुकर वॉश करके गैस पे चढ़ा दिया है। जब भी बच्चे का खाना बनाएं तब बर्तन अच्छे से धो लें पहले। उसके बाद मैंने यहाँ पे सरसों का तेल तकरीबन 2 छोटे चम्मच डाला है। सरसों का तेल मैंने पहले ही उसको गर्म करके उसकी कड़वाहट ख़त्म करके रखा हुआ है। अब मैंने थोड़ा सा तेल गर्म होने पे यहाँ पे डाल दी है हींग। हींग जब तड़क जाए उसके बाद हम अपने अनदर जो है मसाले डालना शुरू करेंगे। हींग तड़क के अब यहाँ पे फूल चुकी है और उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा डालूँगी ज़ीरा और थोड़ा सा उसके तड़कने का मैं वेट करूँगी। ज़ीरा काला नहीं होने देना है। अब हमारा मेन इंग्रेडिएंट यहाँ पे गया है लहसुन अदरक, जो मैंने बारीक जो है क्रश किया हुआ है। आप चाहें तो आप पीस के भी डाल सकते हो। अगर आपके बच्चे को गर्मी की प्रॉब्लम नहीं है तो आप थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में ये चीज़ डाल सकते हो। यहाँ पे मैंने डाल दिया है मेरा एक छोटा बारीक कटा हुआ प्याज। ये बिल्कुल ऑप्शन है, आप स्किप भी करना चाहते हो तो ये पार्ट स्किप कर सकते हो। अब मेरा जो है तड़का हल्का सा ब्राउन हो चुका था, तो मैंने अब इसमें डाल दिए हैं 2 बड़े टमाटर कद्दूकस किए हुए। और मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार डाला है, ताकि टमाटर जो है वो अच्छे से गल जाए। मैं हर मसाला डालने के बाद थोड़ा सा वेट करती हूँ और उसे अच्छे से चलाती हूँ, ये मेरी आदत भी है। जैसे यहाँ मैंने हल्दी डाल दी है थोड़ी सी और फिर उसे मैंने चला दिया है ताकि वो अच्छे से मिक्स हो जाए। और थोड़ा सा मैं उसे 1-आध मिनट का टाइम देती हूँ मिक्स होने के लिए, फिर ही अनदर मसाला डालती हूँ। पता नहीं क्यों, ये मेरी शुरू से आदत है। अब मैंने यहाँ पे डाला है गरम मसाला, जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। ये गरम मसाला भी कुछ खड़े मसाले तक जैसे दालचीनी, लौंग, उनको पीस के मैंने घर पे बनाया है। तड़का होने के बाद मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं साफ़ सुथरे आलू कटे हुए, अच्छे से वॉश किए हुए। और फिर मैंने इन्हें दे दिया है एक अच्छा सा मिक्स, ताकि मसाले जो हैं आलूओं में अच्छे से मिक्स हो जाएँ। और इसके बाद आप चाहो तो कुकर का ढक्कन भी लगा के 1-2 मिनट के लिए रख सकते हो। 2 मिनट बाद मैंने देखा और मुझे जब लगा मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है, तो मैंने इसमें डाल दिया है रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ वाटर, जितना आपने कड़ी को ड्राई रखना है या लिक्विड जैसे आपने रखना है। अब मैंने कुकर का ढक्कन बंद कर दिया है और यहाँ पे दूंगी मैं 4 विसल। 4 विसल के बाद जब मैंने कुकर देखा तो ये मेरी जो है कड़ी जो बन के रेडी थी। ये आपके अकॉर्डिंग बन सकती है। और ये गई है ऋत्वी के सर्विंग बाउल में, जिसके साथ वो चपाती लेगी। शी आनानू आनानू, उई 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 उई, उंगली खा गया। कैसा लगा? यम्मी। क्या है, कौन सी सब्जी है ये? पोटैटो आलू। पोटैटो आलू। कितना यम्मी है। इतना सारा 100 फिनिश करोगे? करूँगा। फ्रेंड्स, आपने देखा ये रेसिपी कितनी सिंपल है, लेकिन जितनी ही ये सिंपल है उतनी ही इफेक्टिव है, स्पेशली कोल्ड कफ के दौरान। ये बच्चे को बहुत रिलीफ देती है। आई एम श्योर कि मोस्टली मम्माज ये बनाती भी होंगी, लेकिन मेरे जैसी कुछ मम्माज जो शुरू में बहुत कंफ्यूज होती हैं, क्या करें, कैसे करें, क्या बनाएं, तो उनके लिए ये बहुत हेल्पफुल रहेगी। इसमें इंग्रेडिएंट जो हमने यूज़ की हैं, स्पेशली गार्लिक और जिंजर, वो तो कोल्ड कफ का रामबान इलाज है, लेकिन इनका थोड़ा सा टेस्ट जो तीखा और कड़वा होता है, उस टेस्ट को जो है इन्हांस करेगा, अच्छा बनाएगा, जो हमने इसमें टमाटो यूज़ किया है और उसके आगे हमने चूज़ किया है पोटैटो। हमारा काम भी हो जाएगा और हमारे बच्चे का जो है वो टेस्ट भी बरकरार रहेगा। और सबसे बेस्ट जो इसमें मैंने ऑयल यूज़ किया है वो है कच्ची घनी का सरसों का तेल, जो बच्चों में कभी भी बलगम नहीं बनाता। सो फ्रेंड्स, आई होप ये रेसिपी आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी, आपके बच्चे को क्योर करने में आपकी हेल्प करेगी। वीडियो अच्छा लगे लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और शेयर करें विद अदर मम्मीज़ के साथ। थैंक यू।